कर आंसू ही आंसू बहते हैं, रोके नहीं रुकते, मैं क्या करूं। इससे शुभ और क्या होगा। आंसू बहते हैं अर्थात आंसू कुछ कहते हैं। आंसू दुख के ही थोड़ी होते, आंसू आनंद के भी होते। और आंसू सदा उदासी का ही थोड़ी प्रमाण लाते, आंसू उत्सव की भी खबर लाते। आंसू का तो एक ही अर्थ होता है, कुछ जो हम शब्दों से नहीं कह पाते वो आंसुओं से कहना पड़ता है। आंसू तो बड़ी गहरी अभिव्यक्ति है। आंसू का अर्थ पूछते हो, आंसू के अर्थ यदि भाषा में समा पाते तो फिर मैं रोता क्यों, कविता और कहानी ना लिखता। जब भाषा असमर्थ हो जाती है, आंख से आंसू बहते। जो बात हम किसी भी विधा में नहीं कह पाते उसे रो रो कर कहते। आंसू कुछ कहते, कुछ ऐसा कहते हैं जो और किसी विधा में कहा नहीं जा सकता। कुछ ऐसा कहते हैं जो शब्दों में अटता नहीं, बनता नहीं। शब्दों की सीमा है, आंसू असीम है। तो आंसू के संबंध में एक बात समझना, जब भी तुम्हारे मन में कोई भाव इतना घना हो जाएगा, चाहे दुख, चाहे सुख, चाहे शांति, चाहे अशांति, चाहे उदासी, चाहे उत्सव, कोई भी भाव जब इतना घना हो जाएगा कि तुम उसे संभाले ना संभाल सकोगे, तो वही भाव आंसुओं में बहता है। आंसू निर्भर करते हैं और इनको कुछ रोकना मत। कभी कभी मेरी बात सुन के आनंद के आंसू बहेंगे, कभी मेरी बात सुन के तुम्हें अपने सारे जीवन का दुख याद आ जाएगा, सारे जीवन की व्यर्थता याद आ जाएगी, सारे जीवन का घाव जैसे मैंने छू दिया हो, पीड़ा बहने लगेगी, तब भी आंसू बहेंगे। दोनों हालत में शुभ है। आंसू तो इतना ही कह रहे हैं कि तुमसे मेरे हृदय का नाता हो गया, अब नाता बुद्धि का ना रहा। और बुद्धि का जब तक नाता है तुम विद्यार्थी, जिस दिन हृदय का हो गया उस दिन शिष्य। जब तक बुद्धि का नाता तब तक मैं तुम्हारा शिक्षक, जिस दिन हृदय को हो गया उस दिन गुरु। जिस दिन तुमने आंसुओं से सेतु बना लिया, जिस दिन तुमने आंसुओं में पातियां लिखकर मेरी तरफ भेज दी, दर्द स्वयं ही मचल गया है, गीतों का अपराध नहीं। जो कुछ भी मुझको मिल पाया उतने से संतोष मुझे था, घिरा अभावों की सीमा में फिर भी तो परितोष मुझे था। पर अब अकुलाया सा धीरज, असहयोग करने को आतुर, अश्रु स्वयं ही ढलक गए हैं। पलकों का अपराध नहीं, गीतों का अपराध नहीं। बादामी नैनों से प्रतिबल दिया तुम्ही ने नेह निमंत्रण, समझ बूझ आंचल उलझाया फिर क्यों मुझ पर दोषारोपण। रत्नारे सपनों ने पढ़ ली मिलनातुर मंत्रों की भाषा, सोम स्वयं ही छलक गया है। अधरों का अपराध नहीं है, गीतों का अपराध नहीं है। प्यार भरे दो शब्द कहे थे पर तुमने रच दिए कथानक, ज्ञात नहीं था बदनामी के विहग उड़ेंगे कभी अचानक। आकर्षण की विस्कन्या से अनजाने ही ब्याह रचाया, सुरभि स्वयं ही बिखर गई है। भ्रमरों का अपराध नहीं है, गीतों का अपराध नहीं है। अश्रु स्वयं ही ढुलक गए हैं, पलकों का अपराध नहीं है, गीतों का अपराध नहीं है। दर्द स्वयं ही मचल गया है, गीतों का अपराध नहीं। जो स्वयं हो शुभ, जो सहज हो शुभ। आंसू बहें तो रोकना मत, ना बहें तो बहाने की चेष्टा मत करने लगना। जो सहज हो शुभ, जो असहज हो अशुभ। आंसू बहें तो बह जाने देना, संकोच मत करना। यहां कोई लोकलाज थोड़ी करनी। कहा ना मीरा ने सब लोकलाज खोई। यहां भी रोके रखोगे आंसुओं को तो फिर कहां रोओगे। और अगर आंसू रोक लिए तो फिर मुस्कुराहट भी रुक जाएगी, क्योंकि उसी द्वार से मुस्कुराहट भी आती है जहां से आंसू आते। वहीं से गीत भी पैदा होते हैं जहां से आंसू पैदा होते हैं। वहीं से उत्सव भी झरता है जहां से उदासी पैदा होती। तुम हल्के बनो, तुम सहज बनो, जो आए उसे आने दो। जैसा आए
वैसा ही आने दो। तुम जरा भी हेरफेर ना करना। दोनों तरह की संभावनाएं। कुछ लोग जो नहीं रो सकते वो भी चेष्टा कर सकते हैं रोने की, वो गलत हो जाएगी। अभी अपने से नहीं आए हैं तो प्रतीक्षा करो। और कुछ लोग जो रो सकते हैं उनको भी भय लगता है कि रोना कि नहीं, कोई क्या कहेगा, पास पड़ोस के लोग क्या सोचेंगे, गांव में खबर होगी तो लोग समझेंगे पागल, बुद्धि खराब हो गई। तो तुम भी प्रभावित हो गए, सम्मोहित हो गए, लोग कुछ कुछ कहेंगे, तो आदमी रोकता है। नहीं, रोकना मत, क्योंकि यहां अगर हम कुछ भी काम करने इकट्ठे हुए हैं तो वो काम सहजता में ही हो सकता है। यहां तो मैं एक गीत गा रहा हूं, यहां तो मैं तुम्हारे हृदय के तारों को छेड़ने की कोशिश कर रहा हूं। यहां कुछ सिद्धांत थोड़ी दिए जा रहे हैं, यहां तो एक साधना की जा रही है। मधुर मधुर कुछ गादो मालिक, प्रणय प्रणय की मधु सीमा में जी का विश्व बसा दो मालिक। रागे हैं लाचारे मेरी, ताने बान तुम्हारी मेरी, इन रंगीन मृतक खंडों पर अमृत रस ढुलका दो मालिक। मधुर मधुर कुछ गा दो मालिक। संस्कृति का बोझ न छू मत इतिहास लोक, छू मत माया न ब्रह्म, छू मत तू हर शोक, सिर पर मत रख अतीत। एक गीत एक गीत, मधुर मधुर कुछ गा दो मालिक। प्रणय प्रणय की मधु सीमा में जी का विश्व बसा दो मालिक। गीत हो कि जी का हो, जी से मत फीका हो, आंसू के अक्षर हो, स्वर अपने ही का हो। प्रलय हार प्रलय गीत, एक गीत एक गीत, मधुर मधुर कुछ गा दो मालिक। प्रणय प्रलय की मधु सीमा में जी का विश्व बसा दो मालिक। यहां तो प्रभु का गीत तुम सुन सको इसका प्रयास चल रहा है। मैं तुम्हारे हृदय के तार छेड़ सकूं इसके लिए तुम्हें राजी कर रहा हूं। ये सारी बातें कि गीता की, कि धम्मपद की, कि जिन सूत्रों की बहाने, इन बहानों से तुम्हारे हृदय के तार किसी तरह छिड़ जाएं, उनमें झंकार उठे। तुम सहज होगे तो ही झंकार उठ सकेगी। मैं चाहता हूं तुम रोमांचित हो जाओ, तुम्हारा रोआ रोआ कपने लगे प्रभु के लिए पुकार से, सत्य की आकांक्षा से, अभीप्सा से। उस यात्रा में सहजता पाथे, पुण्य पाथे, वही कलेवा है उस यात्रा में मार्ग का। तो जिनकी आंखें सक्षम है रोने को, रोकना मत। उन्हीं आंखों से अभी आंसू बहते, उन्हीं आंखों से रोशनी भी बहेगी। आंसू साफ कर देंगे रास्ते को ताकि रोशनी बह सके। और ये जो घटना घटती है ये बुद्धि की नहीं, हृदय की है, ये जी की है, ही की है। इसे तो वही पा सकते हैं जो पागल होने को तैयार है। ये मतवालों की दुनिया है। यहां तुम्हें मैं थोड़ी शराब पिला सकूं तो काम पूरा हो गया। यहां से तुम थोड़े डगमगाते लौटो तो मैं सफल हुआ। तुम कहीं पैर रखो और कहीं पड़ने लगे तो बात हो गई। एक तरफ तुम बेहोश हो जाओ तो दूसरी तरफ होश जगता है। इस संसार के प्रति बेहोशी आ जाए तो परमात्मा के प्रति होश आता है। यहां तुम अगर बहुत ज्यादा होश से जिए, संभल संभल के जिए, नियंत्रण से जिए, तो परमात्मा में कभी भी ना जाग सकोगे। और ध्यान रखना, धन्य भागी हैं वे जो यहां सो जाएं और वहां जाग जाएं। तो लोकलाज की फिक्र छोड़ो। पूछा है, आपको सुनकर आंसू ही आंसू बहते, रोके नहीं रुकते। मैं क्या करूं? रो, करने को क्या है? कर करके तो तुमने सब खराब किया है। करने से ही तो कर्म पैदा हुआ है। करो मत, अब होने में बहो। आज इतना ही।